Hello, I'm Dr. Snehal Tanda from Jupiter Hospital, Thane. Hello, I'm Dr. Dakshata Pandey. I'm a preventive diabetologist from Borivali. हम दोनों आज मेटाबॉलिक सूत्रधार बन के यहाँ पे आए हैं। रंग दे नीला के इस मंच पे आज हम चर्चा करने वाले हैं ओबेसिटी और स्लीप एपनिया सिंड्रोम की। आइए शुरू करते हैं हम ये प्रोग्राम आज का। मगनलाल और माया की अनोखी ऐनक। आज हम सीखेंगे स्लीप एपनिया पे अनोखी चर्चा बापूजी और माया के साथ। अरे बहू, हाँ बापूजी। पप्पू स्कूल चला गया क्या? हाँ बापूजी, अभी ही निकला। अच्छा, वैसे बहू तू इतना थकी हुई क्यों लग रही है? अब क्या करूं बापूजी, ये पप्पू के पापा आजकल रात को इतना जोर जोर से कराटे मारते हैं कि मैं सो ही नहीं पाती। फिर खुद तो सुबह सुबह लेट उठते हैं और दोपहर को भी सो जाते हैं, लेकिन मैं क्या करूं? मुझे तो कितना काम होता है। खाना बनाओ, साफ सफाई करो, सब्जी लाओ, पप्पू को लेने जाओ, ऐसे थोड़ी चलता है। मुझे तो सोने ही नहीं मिलता है। ये मोहनिया भी ना, क्या करूं अभी इसका? रात भर जोरों से खराटे मारना, दिन भर नींद आना, और बात बात पे चिड़चिड़ापन होना, थक जाना, यही सब स्लीप एपनिया के सिम्टम्स हैं। स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी है जहाँ पे पेशेंट को सांस लेने में रात को बहुत तकलीफ होती है और बहुत बार 20 से 30 सेकंड के लिए पेशेंट की सांस रुक भी जाती है। और इसे ठीक तरह से और ठीक टाइम पे इसका इलाज न हो तो इसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां हो सकती है, जैसे कि ब्लड प्रेशर बढ़ना, दिल की बीमारी होना, ऑक्सीजन कम होना, ब्लड शुगर अनकंट्रोल में रहना। अच्छा बहू, आज नाश्ते में क्या बनाया है? बहुत भूख लगी है आज नाश्ते में बापूजी उबले हुए चने और सिर्फ दूध है। શું થયું? कोई बीमार है क्या? अरे बापूजी, वो कल मैं पप्पू के पापा के साथ वो डॉक्टर भाई के पास गई थी, तो उन्होंने बोला कि इनका वजन बहुत ज़्यादा है और शुगर भी बढ़ रहा है। तो फिर वो न्यूट्रिशन बेन ने डाइट लिख के दिया है और बोला है कि ये फॉलो करने से और एक्सरसाइज करने से वजन कम करना पड़ेगा। हाँ, मोहनिया और डाइट अभी उठेगा और जलेबी फाफड़ा मांगेगा। वाइड नोचे, उससे नहीं होने वाला ये। हाय माँ, माता जी, ऐसा मत बोलिए बापूजी। वो डॉक्टर बेन ने बोला है वजन कम नहीं किया तो ये खराटों का प्रॉब्लम भी नहीं जाएगा और फिर मुझे भी सोने नहीं मिलेगा। ठीक है बहू, तो फिर आज से हम सब वही खाना खाएंगे जो सेहत के लिए अच्छा हो। हाँ बापूजी, और प्रांजलि भाभी ने योगा क्लास लेना चालू किया है, तो मैंने तो हम सभी का नाम लिखवा डाला है। स्लीप एपनिया ओबेसिटी मतलब मोटापे के कारण होता है और ये किसी भी एज में हो सकता है। और अगर ये ओबेसिटी या मोटापे का इलाज ठीक समय पे नहीं किया गया तो इसकी वजह से एक्सेसिव फैट कलेक्ट होती है बॉडी में और उस वजह से बहुत सारी बीमारियां हो सकती है। अब एक इंटरेस्टिंग बात बोलूं, स्लीप एपनिया सिंड्रोम से बहुत बार ब्लड शुगर बढ़ सकती है एंड इनफैक्ट डायबिटिक पेशेंट्स में 50% पेशेंट्स को सांस लेने में प्रॉब्लम आती है और उसमें से 25% पेशेंट्स को स्लीप एपनिया सिंड्रोम होता है। एग्जैक्टली, पर इसका इलाज भी हो सकता है और सबसे अच्छा इलाज है वजन घटाना। इसके अलावा धूम्रपान या शराब या नींद की दवाइयाँ, इन सब का व्यसन छोड़ना भी बहुत जरूरी होता है। इससे मोटापा भी कम हो सकता है और इस स्लीप एपनिया का इलाज भी हो सकता है। स्लीप स्टडीज करके फिर सीपैप मशीन का यूज करना भी कभी कभी जरूरी पड़ सकता है। So please remember that obesity is not a cosmetic problem, it is a chronic condition and it does have some direct link with diabetes and sleep apnea syndrome. सांस फूलती है बढ़ते वजन से, खतरे में पड़ती है जान, जरा सोचिए। वजन घटाइए, स्लीप एपनिया से छुटकारा पाइए। फिर से तरोताजा नींद को अपनाइए। Has a direct link with diabetes and obesity. Diabetes and sleep apnea syndrome. आज नाश्ते में बापूजी